काफ़ी अच्छा नज़ारा है यहाँ से, देखिए आप। ठीक है, आगे सही में। ओ भाई साहब चलो, ओ भाई तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं बोतल धारा के समीप स्थित एक गांव में, जहां पे हम अपने गाड़ियों को खड़ी कर देंगे। अभी यहीं से हमें पैदल चलना होगा क्योंकि आगे गाड़ियां जा नहीं सकती हमें तो दोस्तों हम निकल चुके हैं बोतल धारे की ओर। यहाँ भी बहुत ही दुर्गम रास्ता है, चारों तरफ झाड़ियाँ ही झाड़ियाँ हैं। यहाँ कब कोई भी वक्त किसी भी वक्त कोई भी जानवर आ सकता है। यहाँ पे देखिए बहुत ही घनघोर रास्ता है, आपको दिखा रहा हूँ। देखो चढ़ने में थोड़ी सी थक लग जाता है क्योंकि हाई होने देता है। तो दिखाते हैं आपको आगे की वीडियो, चलिए शुरू करते हैं। पहुंच गया है बोतल धारा। देखिए यहाँ से आप देख रहे हैं, बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है। बहुत ही मेहनत के बाद इतना दूर पहुंच पाए हम। हेलो गाइस, तो हम लोग पहुंच चुके हैं बोतल धारा के ऊपर। काफ़ी अच्छा नज़ारा है यहाँ पे, देखिए सभी तरफ प्लेन है, प्लेन बोले तो बराबर है। आगे काफ़ी अच्छा लगा, चारों ओर हरियाली ही हरियाली है। चलो भाई, पिछले पार भी ऐसे किए थे और कहीं और निकल गए थे हम लोग। दोस्तों हम बोतल धारा के पहाड़ में हैं। यहाँ से कुछ ही दूरियों में बोतल धारा स्थित है, कुछ कदमों की दूरी में। दोस्तों ये अब हम आ गए हैं बोतल धारा के पहाड़ों में। ये पहाड़ के ऊपर का दृश्य है। देखिए दोस्तों, काफ़ी अच्छे ही नज़ारा है यहाँ पे। लड़के उधर घूम रहे हैं, उन लोग को रास्ता पता भी नहीं है, कहीं घूम जाएंगे। भाई आपको यहाँ कैसे लगा, क्या महसूस हो रहा है आपको यहाँ? बहुत बढ़िया और बहुत जबरदस्त, आके बहुत मजा आ गया। यह है बोतल धारा के ऊपर, काफ़ी अच्छा दृश्य है। यही पैसा आपको आगे की सीन, सभी सीन दिखाऊंगा, देखते रहिए। हम गलत साइड आ गए हैं, यहाँ से पूरा सीन पूरा खतरनाक हो गया। देखिए हम लोग गलत साइड आ गए, कोई बात नहीं, हम फिर उधर से जाएंगे, अब फिर आपको दिखाएंगे। चलिए फिसल ना जाए। माटो आ रहे थोड़े।
आ रहे थोड़ा कुछ सपाटी भाइयों लोग पहले तो यहाँ मौजूद हैं, हमारे से कुछ क्षण पहले आ चुके हैं यहाँ, जो बाहर के लगते नहीं हैं यहीं के लगते हैं। ये लोग पूरा व्यवस्था के साथ आए हैं, डिश भी बना रहे हैं। देखिए भैया कितना पानी है, वाह। अभी हम इसमें कूद कूद के नहाएंगे, पूरा जलन भर का पाप भी जाएगा। तो आपको दिखा रहे सर, जीजा जी इधर इधर। जो जीजा हमारे हैं वो रास्ता भटक चुके थे, अकेले थे वो, थोड़ा उधर गए थे पर्सनल काम से। चलो जीजा आगे बनाएंगे वीडियो। बहुत ही भयानक है यहाँ का सीन, देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। चलिए दिखाते हैं आपको आगे का सीन। वाव, यम। हमने नौका पार कर लिया है। ये तो भैया हमारे नटखट हैं, खाली वीडियो बना रहे हैं, इधर आने बोल रहे हैं, आ नहीं रहे हैं। जल्दी आओ इधर। तो हम पहुंच चुके हैं बोतल धारे के ऊपर सतह पे। यहाँ पे काफ़ी आगे बहुत अच्छा लगा, आप भी आइए। हाँ ठीक है, बहुत ही दुर्गम भरी रास्ता है, यहाँ पे हमें देख के करना होगा। थोड़ा सा पैर फिसल जाएगा तो कुछ भी हो सकता है, कुछ कहा नहीं जा सकता। अरे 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 धीरे धीरे देख ले। गाइस हम लोग पहुंच चुके हैं बोतल धारा पे, पूरी तरह से पहुंच चुके हैं। यह वो पानी जो ऊपर से आ रहे हैं, आपको नीचे की ओर भी दिखाएंगे। चलिए तो ले आगे आपको नीचे की ओर। बहुत मस्ती करेंगे जी। वो आपको ले आ रहे हैं मेन, जहाँ से पानी हमें बहुत दूर से दिखता है, हमारे गांव की ओर से दिखता है। जो उसी जगह को दिखाएंगे जहाँ पे पानी गिरते हुए एक बोतल का आकार लेते हुए दिख रहे हैं। चलिए आपको ले जाते हैं वहाँ पे। भाइयों ये है वो जगह जहाँ से पानी गिरते हुए एक बोतल का आकार ले लेता है। इसी दिन को हम बहुत दूर से देखते हैं अपने गाँव, जो हमारा गांव यहाँ से मीलों दूर है। देख रहे हैं सर, ये हमारा गाँव। आप भी
भी आइए एक आध बार। वाओ, बड़ा वंडरफुल। तो यही है वो जगह जहाँ हम जाने के लिए निकले थे। यहाँ का सीन बहुत ही खतरनाक है, दिखा रहा हूँ। बहुत ही मशक्कत के बाद यहाँ पे पहुँचे हम। वैसे बहुत अच्छे लग रहे हैं। चलो आगे चलते हैं हम। तो नीरज जी, आपको यहाँ आकर कैसा फील हो रहा है? ऑसम। Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town. आ जाओ आ जाओ।
ਜੰਮਿਆ ਸੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪੰਘੂੜੇ ਵਿੱਚ ਪਿਆ ਸੀ ਰੋਂਦਾ ਵੇਖ ਬਾਪੂ ਜੀ ਨੇ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਚੱਕ ਲਿਆ ਸੀ ਓਏ ਜੰਮਿਆ ਜਿੱਦਣ ਤੋਂ ਮਹੀਨੇ ਹੁੰਦੇ ਗਏ ਯਾਰ ਹੋਣੀ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ ਕਮੀਨੇ ਹੁੰਦੇ ਗਏ ਪਹਿਲੀ ਗਾਲ ਚਾਚਾ ਜੀ ਨੇ ਕੱਢਣੀ ਸਿਖਾਈ ਪਹਿਲੀ ਗਾਲ ਚਾਚਾ ਜੀ ਨੇ ਕੱਢਣੀ ਸਿਖਾਈ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦਾ ਸੀ ਬਿੱਲਾ ਫਿਰ ਆਮ ਹੋ ਗਿਆ ਸੋਲਵਾਂ ਵੀ ਟੱਪਿਆ ਸਤਾਰਵਾਂ ਵੀ ਟੱਪਿਆ ਧਾਰ ਵਿੱਚ ਮੁੰਡਾ ਬਦਨਾਮ ਹੋ ਗਿਆ ਧਾਰ ਵਿੱਚ ਮੁੰਡਾ ਬਦਨਾਮ ਹੋ ਗਿਆ ਧਾਰ ਵਿੱਚ ਮੁੰਡਾ ਬਦਨਾਮ ਹੋ ਗਿਆ DJ Flow ਇੱਕ ਹਾਣ ਦੀ ਕੁੜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਯਾਰੀ ਪੈ ਗਈ ਇੱਕ ਹਾਣ ਦੀ ਕੁੜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਯਾਰੀ ਪੈ ਗਈ ਦੂਜੀ ਚੋਰੀ ਦੀ ਬੰਦੂਕ ਉਹਨੇ ਮੁੱਲ ਲੈ ਲਈ ਚੋਰੀ ਦੀ ਬੰਦੂਕ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਹਾਣ ਦੀ ਕੁੜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਯਾਰੀ ਪੈ ਗਈ ਦੂਜੀ ਚੋਰੀ ਦੀ ਬੰਦੂਕ ਉਹਨੇ ਮੁੱਲ ਲੈ ਲਈ ਤੀਜਾ ਦਾਦੇ ਵਾਲਾ ਅਸਲਾ ਲਕੋ ਕੇ ਪਾਲਿਆ ਚੌਥਾ ਯਾਰ ਦੇ ਵਿਆਹ 'ਚ ਰਾਤੀ ਨੀਟ ਲਾ ਗਿਆ ਯਾਰ ਦੇ ਵਿਆਹ 'ਚ ਰਾਤੀ ਓਏ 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 ਖੂਨ ਡੀਜੇ ਦੇ ਪਲੋਰੀ ਉੱਤੇ ਖਿਲਰੇ ਮੂਵੀ ਬਣਦੀ ਸੀ ਖੜਾ ਸ਼ਰੇਆਮ ਹੋ ਗਿਆ Go! ਸੋਲਵਾਂ ਵੀ ਟੱਪਿਆ ਸਤਾਰਵਾਂ ਵੀ ਟੱਪਿਆ Yes! ਧਾਰ ਵਿੱਚ ਮੁੰਡਾ ਬਦਨਾਮ ਹੋ ਗਿਆ ਧਾਰ ਵਿੱਚ ਮੁੰਡਾ ਬਦਨਾਮ